बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। अल्लाह पाक की ज़ात तमाम फ़लस्तीनी मुसलमानों पर अपना ख़ास करम फ़रमाएँ। अल्लाह पाक की ज़ात फ़लस्तीनी मुजाहिदीन की गैबी मदद फ़रमाएँ। अल्लाह पाक की ज़ात तमाम फ़लस्तीनी शुहदा को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुक़ाम अता फ़रमाएँ और अल्लाह पाक की ज़ात तमाम इसराइली यहूदियों को नीस्तो नाबूद फ़रमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। आज की हमारी वीडियो एक करोला 10-12 मॉडल पर है। ये गाड़ी करोला 1800 सीसी है और मैनुअल गियर वाली है। इस गाड़ी के अंदर एक आवाज़ आ रही है। खुदा ना खास्ता अगर इस तरह की कभी कोई आवाज़ आपकी गाड़ी में आए तो आपने ये आवाज़ ज़रूर चेक करवानी है, क्योंकि ये आवाज़ जो है वो बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है, खुदा ना खास्ता। तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको दिखाता हूँ कि फ़ॉल्ट कहाँ पर है, क्योंकि आवाज़ देखें सुनने में छोटी सी है लेकिन खुदा ना खास्ता इसका मसला बहुत बड़ा हो सकता है। तो ये आवाज़ सुने ज़रा, ये देखें जैसे जैसे स्टीयरिंग की जो है वो कटाई करते हैं, दोनों साइडों पे टर्न करते हैं तो ये आवाज़ आती है। इस साइड को आती है ज़्यादा, इस साइड को भी आती है, दोबारा जब रिटर्न जाते हैं तो फिर आती है। नीचे से इस गाड़ी को सारा चेक किया, इसका एक्सल का बूट ये वाला जो है ये भी ठीक है, दूसरा भी ठीक है, ये वाला भी ठीक है, तीसरा, और ये राइट आउटर जो है ये फटा हुआ है। ये तो भाई चेंज करवाने आए थे, चलें ये तो हो जाएगा, लेकिन साथ में ये आवाज़ भी चेक करवाने आए थे भाई। अच्छा, उसके बाद जो है इन चीज़ों के अलावा बाकी का इसका सारा सस्पेंशन, इसके जेड लिंक्स, इसका बैलेंस के जो हैं राड के बुश वगैरह, सस्पेंशन आर्म के बुश वगैरह यानी चिमटे के बुश वगैरह चेक किए हैं, वो सारा कुछ ठीक है। लेकिन आवाज़ जो है वो ज़्यादा राइट साइड से महसूस हो रही है, लेफ़्ट साइड से बिल्कुल ना होने के बराबर जो है आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पर जो है ना, जब शॉक एब्जॉर्बर इसके शाख के ऊपर हाथ रखते हैं, ये बाहर आके आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, ये इसका राइट साइड वाला शॉक एब्जॉर्बर है जिसको हम शाख भी कहते हैं। इसके ऊपर जब ऐसे हाथ रखते हैं तो ये देखें यहाँ पर आवाज़ महसूस होती है, बाकायदा एक ना वाइब्रेशन सी, एक रगड़ सी महसूस होती है आवाज़ के साथ साथ जो है। और गाड़ी के अंदर एक मसला और भी है कि गाड़ी फ्रंट से जो है वो हार्ड बहुत है। भाई बता रहे थे कि यार जंप नहीं लेती, बिल्कुल हार्ड एक फट्टा टाइप बनी हुई है कि उठा उठा के मारती है, फ्रंट से जो है गाड़ी हार्ड भी है। इसके शॉक एब्जॉर्बर खोलते हैं और खोल के फिर आपको दिखाता हूँ कि क्या मसला है। तो शॉक एब्जॉर्बर इसके दोनों निकाल लिए। अब ये देखें, ये है इसका लेफ़्ट वाला पूरा शॉक एब्जॉर्बर, नीचे से ये शॉक है सारा, ये इसके स्प्रिंग वगैरह है पूरा कंप्लीट, और इसके ऊपर जो है ये वाली इसको हम कहते हैं शॉक की कपलीन, ठीक है। ये देखें ये भी ऐसे हार्ड है। इस गाड़ी का स्टीयरिंग भी हार्ड था, दोनों साइडों को जब कटाई करते थे तो हार्ड महसूस होता था। अब इसको यहाँ पे हम चोट लगाते हैं जैसे मर्जी, इस पुर्जे को हम निकाल नहीं सकते, इसकी कपलीन को। और ये है जी इसका राइट साइड वाला, ये चेक करवाता हूँ आपको ज़रा। इसको यहाँ पे ये देखें पूरा शॉक, इसके ऊपर जो है ये वाला इसकी ये होता है पुर्जा, ये शॉक कपलीन, इसके अंदर जो है वो बेरिंग होता है, और ये पड़ी हैं जी इसके बेरिंग की अंदर वाली, ये देखें ये लोहे की गोलियाँ, मतलब कि इसका कपलीन का बेरिंग भी टूट चुका है। आगे वाली दोनों कपलीन के जो रबड़ होते हैं वो भी अंदर से टूटे हुए थे। शॉक एब्जॉर्बर पहले भी रिपेयर हुए हैं, और लेफ़्ट वाला जो था वो एक देसी सा शॉक जो है वो शॉक एब्जॉर्बर किसी ने डाला हुआ है पहले, इस बंदे के पास पहले गाड़ी थी तो भाई ने क्योंकि ख़रीदी है ना, खैर काफ़ी देर हो गई है चलाते हुए। तो अब ये सीन कुछ इस तरह का आएगा, खुदा ना खासा। ये देखें इसकी कपलीन ऊपर से उतर गई हुई है, हमने सिर्फ शॉक एब्जॉर्बर इसका बाहर निकाला तो ये ऑटोमेटिक ऊपर से खुद ही गिर गई। अब खुदा ना खास्ता इसका नुकसान क्या होगा कि ये देखें यहाँ पर ये ऐसे ऊपर लगी होती है, इसके ऊपर जो है वो बॉडी के साथ ये पुर्जा फिट होता है, और नीचे जो है ये वाला शॉक जो है इसके साथ हब होती है, और हब के साथ व्हील लगा होता है। देखें जैसे ये है इसी तरह ये है। अब इसके साथ जो है ये ऐसे ऊपर कपलीन जो है इसके ऊपर बॉडी का वज़न होता है, और इसके साथ जो यहाँ हब और हब के साथ व्हील लगा होता है। और ऐसे खुदा ना खास्ता को गाड़ी को जंप खड्डा लगे और ऊपर से ये दोनों पुर्जे हो जाएं अलहदा, तो अल्लाह ताला माफ़ करे कि गाड़ी जो है वो कल्टी हो सकती है, गाड़ी उलट सकती है, और आपका स्टीयरिंग पर तो बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं रहेगा। तो इसलिए जो है इस गाड़ी के हमने ये दोनों शॉक एब्जॉर्बर जो है वो कंप्लीट चेंज किए हैं, क्योंकि ये जंप भी नहीं ले रहे थे और रिपेयर होने के भी काबिल नहीं थे। तो दोनों चेंज किए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी जो है वो बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। स्टीयरिंग दोनों साइडों को स्मूथ उसकी कटाई हो गई है, और गाड़ी जो है वो उसका आगे से जंपिंग भी बिल्कुल सेट हो गई है। और इन भाई साहब की एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगी, कहने लगे कि भाई हम जब भी सफ़र से निकलते हैं तो जाने से पहले भी हम सदका करके जाते हैं, और जब सफ़र से वापस आते हैं तो आके भी जो है वो सदका खैरात करते हैं।
तो अल्लाह पाक की ज़ात जो है वो तमाम लोगों को महफूज रखे इस तरह के खुदा न खास्ता मसले मसाइल से। और इस तरह की आवाज़ आए तो अपनी गाड़ी को ज़रूर चेक करवाया करें। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।